वो लोग कहाँ हैं जो कहते हैं कि हम दुनिया की सुपर पावर हैं, हम दुनिया के सबसे ताकतवर हैं, हम दुनिया पे हुकूमत करने वाले हैं। तो आइए और इस पानी को रोक कर दिखाइए। है आप में ताकत कि आप इस पानी को रोक सकते हैं? आप नहीं रोक सकते हैं। इस पानी के सामने इत्ते से लगते हैं, क्योंकि पानी वो चीज़ है जो अपना रास्ता कभी नहीं बदलता है। वो हर एक चीज़ को ख़त्म कर देता है जो उसके सामने आता है। आप लोग देख सकते हैं कितने खतरनाक तरीके से पानी ये जलजला जा रहा है। ये अपने मुकाम पे ही पहुंचेगा जहां इसको जाना है, और जाना कहाँ है? इसे समंदर